देखो ये कांसी भी कर रही है साथ में। ठीक है। छोटी बच्ची है, 15 डेज की है। इसकी माँ कंप्लेन कर रही कि इसको 1-2 दिन से फ्लू हो रहा है। बच्ची है 6 मंथ की और इसको फ्लू हो रहा है और इसकी माँ कंप्लेन कर रही है कि इसको कफ हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर शाहिद और आप देख रहे हैं पब्लिक हेल्थ टीवी। आज जो हमारा टॉपिक है वो है नज़ला, खांसी, बुखार का इलाज घर में कैसे करें, कौन कौन से मेडिसिन हम बच्चों को दे सकते हैं, अवेलेबल कौन कौन से मेडिसिन है बुखार के लिए, नज़ले के लिए, इसके अलावा खांसी के लिए, कौन से एज में देना होता है, 6 मंथ के बच्चे को कौन सा मेडिसिन देना होता है, 6 मंथ से कम बच्चों को कौन सा मेडिसिन देना है, इससे बड़े बच्चों को कौन से मेडिसिन देनी है, कितने दिन तक देना है और कब कब देना है, क्या हम एंटीबायोटिक भी घर में चला सकते हैं या नहीं चला सकते हैं, कब हमें एंटीबायोटिक देना होता है। कुछ पेशेंट्स जो हमारे पास हॉस्पिटल्स में आए बच्चे जिनके पेरेंट्स ने बताया कि घर में 2-2, 3-3 बच्चे बीमार हैं और उनको कौन कौन से मेडिसिन हमने दिए, उनके वीडियोस भी मैं आपको सुनवाऊंगा। 1 दिन से लेकर 15 साल के बच्चे के हमने वीडियोस बनवाई है जो आपको मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगा सारी वीडियोस। और इसके अलावा जितने भी पेरेंट्स ने कमेंट्स किए हैं बच्चों के हवाले से, जो लास्ट वीडियो मैंने बनाई है मम्स एंड चिल्ड्रन में और मम्स ट्रीटमेंट पे जो वीडियो मैंने बनाई है उसमें भी कुछ लोगों ने कमेंट किया है कि घर जो है हॉस्पिटल से बहुत दूर है, घर में 2-2, 3-3 बच्चे बीमार है, तो कौन कौन से मेडिसिन हम घर में बच्चों को दे सकते हैं, सेफली कौन से मेडिसिन दे सकते हैं, एंटी एलर्जी में 6 मंथ से कम बच्चों को दे सकते हैं या नहीं दे सकते। इसके अलावा कुछ लोगों ने व्हाट्सएप में भी रब्ता किया, रात को रब्ता किया कि उनके नज़ला, खांसी, बुखार बच्चों को हुआ है और हॉस्पिटल उनसे दूर है या बहुत रात में जब डॉक्टर अवेलेबल नहीं होता तो उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है, परेशान हो जाते हैं। हालांकि अक्सर औकात मसला बहुत छोटा होता है लेकिन वो बड़े परेशान होते हैं। तो आज जो हम इस वीडियो में बात करेंगे स्पेसिफिकली वो सिर्फ और सिर्फ हम नज़ला, खांसी, बुखार के इलाज की बात करेंगे, कौन कौन से बच्चों को हम कौन कौन से मेडिसिन दे सकते हैं और कौन से नहीं दे सकते। सबसे पहले हम बात करेंगे कि बुखार के लिए कौन कौन से मेडिसिन अवेलेबल है। तो पैरासीटामोल अवेलेबल है जो कि पैराडोल के नाम से आती है, आइबुप्रोफिन है ब्रूफिन के नाम से। लेकिन ये कब देना है, पैराडोल कब देना है और ब्रूफिन की दवाई कब देनी है, जो कि बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे टाइम पे दे रहे होते हैं जब पेशेंट यानी बच्चों को नहीं देना होता। इसके अलावा एंटी एलर्जी का अगर हम बात करें तो सिटिरिजीन है, लियोसिटिरिजीन है, डिस्लोरेटिडीन है और लोराटिडीन है, या इसके अलावा केटोटेफिन के नाम से भी सिरप आता है वो भी हम देते हैं। इसके अलावा मोटेलिकास्ट जो होता है, जो बच्चों को अक्सर औकात एलर्जी ऐसी होती है तब हमें देना होता है, तो उनकी भी हम बात करेंगे। लेकिन कब कब देना है ये सिरप, ये बहुत ज़रूरी है, कितने डोसेजेस में देना है। इसके अलावा अगर कफ की हम बात करें तो कफ के हवाले से हमारे पास एसिफाइल है, बिटनिल है, कोसोम ई है, कम्बिनोल है, हाइड्रोलिन है या कोफर वगैरह जो एविलीप्स वगैरह है वो भी हम बच्चों को दे सकते हैं। लेकिन कब देना है ये बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि एक कमेंट है, बड़ा इंटरेस्टिंग कमेंट है, ये आपसे सबसे पहले मैं शेयर करूंगा और ये इस कमेंट की मैं बहुत कदर करता हूँ। एक पेशेंट ने कहा है मैं कतर में जॉब करता हूँ, डॉक्टर साहब मुझे ये बता दें कि बहुत सारे लोग यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि वो ऑथेंटिक डॉक्टर है या नहीं है, या उसकी बात में कोई सदाकत है या नहीं है, तो प्लीज़ गाइड करें, थैंक यू। जी देखिए ये बहुत अच्छा सवाल है और कोई भी मशवरे से पहले आप उसकी रिसर्च करें कि वो डॉक्टर वाकई में है, ऑथेंटिक डॉक्टर है या नहीं है, फिर जाके उसके बाद पे अमल करें। तो मैं आपसे अपने कुछ डॉक्यूमेंट शेयर कराना चाहूँगा। मैं टीम को कहूँगा ज़रा स्क्रीन पे चलाए मेरी डिग्री। जी ये डाई यूनिवर्सिटी से मैंने MBBS किया है और ये आपको डिग्री स्क्रीन पे शो हो रही है। इसके अलावा जो मेरे पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है PNC की तरफ से वो भी है
और कुछ ट्रेनिंग सर्टिफिकेट्स भी है। इसके अलावा जो मैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब कर रहा हूँ, मेडिकल ऑफिसर हूँ मैं, तो उसकी भी मैं आपको शेयर कराता हूँ। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स थे जो कमेंट किया था एक पेशेंट ने, तो मैंने उसके लिए ये डॉक्यूमेंट आपको शेयर कराए। जी, अब आते हैं एक पेशेंट ने कमेंट किया है कि डॉक्टर साहब मेरा नाम सुमैया अब्बास है, मैं हेल्थ से रिलेटेड हूँ, लेकिन मेरा बच्चा बीमार है, 1 दिन का बच्चा है, मेरा ये पहला बच्चा है और डॉक्टर ने इसको 3 एंटीबायोटिक एक साथ लिख के दी है, जो ग्रेसिल के नाम से, क्लेफ्रान के नाम से और एम प्लस के नाम से है। तो क्या ये तीनों एंटीबायोटिक बच्चे को दे सकते हैं और क्या ये नुकसानदार तो नहीं है, और ये 3 एंटीबायोटिक क्यों दे रहे हो और कब तक दे सकते हैं? जी देखो, सबसे पहली बात तो ये है कि ये उनको जो प्रिस्क्रिप्शन होगी उसमें लिखा हुआ होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको एक सजेशन देता हूँ कि ये तीनों एंटीबायोटिक जो है ये हम दे सकते हैं, क्योंकि ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव को कवर करने के लिए देते हैं। कभी कभार बच्चे ही होता है कि उनको जो गंदा पानी जिसको हम आम जुबान में कहते हैं वो पी लेता है, तो उसमें ग्राम नेगेटिव जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इन्फेक्शन होता है, वो हो सकता है। और जो बच्चे अक्सर औकात जिनको ठंड लग जाती है पैदाइश के बाद, उसमें ग्राम पॉजिटिव का इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसीलिए ये 3 जो एंटीबायोटिक्स होते हैं ये हम चलाते हैं और ये दोनों को कवर करने के लिए होते हैं। तो इसका कोई नुकसान नहीं होता अगर इसको कोई हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन ना हो। ये कब तक दे सकते हैं? 7 दिन तक। जी, 7 दिन तक आप दे सकते हैं। उसकी वजह यह है कि कोई और एंटीबायोटिक हम नहीं दे रहे, इसलिए 7 दिन तक ये देना ज़रूरी होता है। जी, अच्छा, मैं एक पेशेंट के अम्मा ने सवाल किया है कि डॉक्टर साहब मेरा 15 डेज का बच्चा है, ये इसको कौन सी दवाई दे, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि डॉक्टर के मशवरे के बगैर कोई दवा बच्चों को न दो। जी, ये बहुत अच्छा सवाल है और इसकी भी ज़रा मैं आपको वीडियो सुनाता हूँ। ये पेशेंट मेरे पास हॉस्पिटल में आए, ज़रा ये वीडियो पहले मुलाज़ा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। ये छोटी बच्ची है, 15 डेज की है। इसकी माँ कंप्लेन कर रही कि इसको 1-2 दिन से फ्लू हो रहा है और कफ भी हो रहा है, इसके नोज़ी देके बह रही है, थोड़ी इरिटेबल भी है और लो ग्रेड फीवर भी उसको हो रहा है। इसकी चेस्ट जो है कंजस्टेड है, कि सर्दियाँ जब से स्टार्ट हुई तब से ये बच्चे जो है बीमार हो रहे, फ्लू हो रहा है, कफ हो रहा है, फीवर हो रहा है। ठीक है, सही, ठीक है, थैंक यू वेरी मच। जी, इस बच्चे को 2 दिन से यानी नज़ला खांसी बुखार हो रहा है और इसकी अम्मा कह रही है कि हम इसको कौन सी मेडिसिन दें। देखिए, सबसे पहले आप इसको स्टीम दें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टीम दें, उससे उसको सूथिंग इफेक्ट मिलेगा, नाक भी खुलेगा और जो कंजेशन चेस्ट में है वो भी कम होगी। कपड़े पहनाए गरम, और वो कपड़े पहनाए जिसमें कैप शामिल हो, जैकेट वगैरह जो आते हैं बच्चों के लिए। इतने ज़्यादा बच्चों के लिए जो कपड़े होते हैं गरम कपड़े जिसमें कैप शामिल होता है वो ज़रूर पहनाए, ताकि क्योंकि हमारे शोल्डर के ऊपर जो फैट्स होता है वो हीट प्रोड्यूस कर रहा होता है और यही हीट हमारा ज़ाया हो रहा होता है। अगर हम कैप पहनेंगे तो उससे ही होगा कि जिस्म गर्म रहेगा और नज़ला खांसी इतना जल्दी अटैक नहीं करेगा। इसके अलावा अगर आप इसको बुखार के लिए देना चाहेंगे तो पैनाडोल दो। पैनाडोल जो है वो आप 0.3 ml जो है वो हर 6 घंटे के बाद दे, 4 दफ़ा दिन में दे। और चूँकि पैनाडोल का जो ड्रॉप होता है वो 60 mg पर ml का होता है। याद रहे कि ये जो ड्रॉप होता है और सिरप होता है उस पे के mg में फ़र्क होता है, तो ज़रा ध्यान से ये दवाई आपने देनी है कि उसके अंदर 60 mg पर ml का होता है और जो सिरप आता है 120 mg पर 5 ml का होता है। तो उस सिरप से आपने ड्रॉप में भर के नहीं देना है, आपने अगर देना है तो ड्रॉपर के फॉर्म में देना है, और जो कि 0.8 ml के फॉर्म में जो ड्रॉपर आता है वो आपने भर के 0.3 ml में देना है। इसके अलावा एंटी एलर्जी कोई मेडिसिन इसको नहीं दो। याद रखिए, जितने भी बच्चे 6 मंथ से पहले होते हैं और बीमार हो जाते हैं नज़ला खांसी के, उनको कभी भी आप कफ सिरप या एंटी एलर्जी शुरू नहीं करवाए डॉक्टर के मशवरे के बगैर। बेहतर ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपना फीड दे, क्योंकि फीड में जो दूध होता है उसमें इम्यूनिटी बच्चों के लिए बहुत बेहतरीन होती है और बच्चे जल्दी ठीक हो जाते हैं।
इसके अलावा एक अब बच्चे की ज़रा मैं आपको वीडियो सुनाता हूँ, 3.5 महीने की बच्ची है। पहले ये ज़रा मुलाज़ा कीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ये छोटी बच्ची है, 3 साढ़े 3 महीने की बच्ची है। इसको कफ हो रहा है और फ्लू भी देखो, नाक भी बह रही है इसकी, ठीक है, गला खराब है। इसकी माँ कंप्लेन कर रही है कि इसको कफ हो रहा है, नजला खांसी है। कितने दिन हो गए? 2-3 दिन हो गए? 2-3 दिन से है। ठीक है, ठीक है। इसके साथ और मोशन मोशन तो नहीं है? पहले खत्म हो जाए वहाँ से दवाई लेके आते हैं चंद्रा हॉस्पिटल से। ठीक है, इसका आराम आया। सही है, दोबारा से हो गया? दोबारा से हो गया। ठीक ठीक है, सही हो गया, सही है। जी, ये 3.5 महीने की बच्ची है। इसको भी फ्लू कोल्ड और बुखार हो रहा है, खांसी भी साथ में है इसको। तो इस बच्चे को हम क्या दवाई दे सकते हैं, और इसके पेरेंट्स नहीं बताए हैं कि क्या इसको हम रिजिक्स दे सकते हैं या नहीं, या कफ के लिए कौन सी दवाई दे सकते हैं। तो देखिए, 3.5 महीने की बच्ची है, तो मैंने जैसे बताया कि कोई एंटी एलर्जी आप स्टार्ट न करवाएं। कोशिश ये करें कि इसको, जैसे मैंने बताया कि गर्म रखिए, इसको स्टीम ज़्यादा से ज़्यादा दें। पेनाडोल अगर इसको देना है तो 0.4 ml भर के आप इसको हर 6 घंटे के बाद पेनाडोल दे सकते हैं, 5 डेज तक दें। और अगर ज़्यादा खांसी हो रही तो एसिफाइल आप इसको दे सकती है, 1/4 चम्मच हर 6 घंटे के बाद दें, और ये 5 डेज तक दें। अगर 5 डेज के बाद इसको आराम नहीं मिलता तो अपने डॉक्टर से रब्ता करें, कोई एंटी एलर्जी शुरू नहीं करवाएं। एक और पेशेंट ने कमेंट किया कि डॉक्टर साहब, मेरे 4 महीने का बच्चा है जी, और उसको 2 दिन से नज़ला खांसी बुखार हो रहा था, तो हमने इसको एरिनिक का सिरप स्टार्ट करवाई है, ब्रिटनिल दी है और ब्रोफिन दी है। और जब से ये देना स्टार्ट किया तब से ये निडाल हुआ है, और नाक भी बंद है और कोई फीड भी नहीं ले रहा। देखिए, सबसे बड़ी गलती तो आपने ये की है कि इसको ये जो मेडिसिन आपने दी है, ये 6 मंथ से पहले देते ही नहीं है, तो इसको बंद कराएं। से पहले ही बंद कराएं। और इसके अलावा जो है, अगर आपने इसके यानी फ्लू के लिए और कोल्ड के लिए या बुखार के लिए जो दवाई देनी है, तो पेनाडोल आप 0.4 ml दें पूरा, यानी 0.4 ml आप भरें और हर 6 घंटे के बाद इसको दें। इसके अलावा अगर इसको फ्लू हो रहा है तो स्टीम दे, बेहतर है। माँ का दूध ज़्यादा दे। इसके अलावा गर्म रख के कपड़े गर्म पहनाए। और इसके अलावा अगर आपने 4 महीने का बच्चा है, अगर इसकी फिर भी खांसी कम नहीं हुई तो एसिफाल आप इसको स्टार्ट करा सकते हैं, और वो भी 1/4 चम्मच हर 6 घंटे के बाद आप दे सकते हैं। कोई एंटी एलर्जी आप नहीं स्टार्ट करवाए। बेहतर ये है कि इन्हीं चीज़ों को आप अगर फॉलो करेंगे तो बच्चा बहुत जल्दी बेटर हो जाएगा। अगर नाक बंद है तो नॉर्सलाइन पी के ड्रॉप दोनों नोस्ट्री में आप डाल सकते हैं जी। अब आते हैं, एक 6 मंथ की बच्ची है, ज़रा मैं आपको इसकी वीडियो सुनाता हूँ। पहले ये ज़रा वीडियो सुनिएगा, फिर मैं आपको एक और बच्चा है जिसकी उम्र 7 महीने का बच्चा है, इसकी भी ज़रा मैं आपको कमेंट शेयर करता हूँ, ज़रा ये पहले सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम। ये छोटी बच्ची है 6 मंथ की, और इसको फ्लू हो रहा है और थोड़ा खांसी भी इसको हो रही है, फीवर भी है, लो ग्रेड फीवर लग रहा है। थोड़ा एक्टिव है बच्ची, लेकिन इसको फ्लू हो रहा है, 2 to 3 डेज हो गए। थोड़ा इरिटेबल है हल्की सी, ठीक है, बाकी ठीक है। चेस्ट भी हल्का सा कंजस्टेड है, लेकिन नोज़ी इसकी बह रही है, ओके, नोज़ी बह रही है। सर्दियों की वजह से ही बच्चों को इन दिनों में ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, सही, थैंक यू वेरी मच जी। तो इस बच्चे को भी आपको नज़र आ रहा है कि इसको फ्लू हो रहा है, इरिटेबल है, और बुखार भी, लो ग्रेड फीवर भी हो रहा है, थोड़ा कंजेशन भी है चेस्ट। तो इस बच्चे को भी यानी चूँकि 6 मंथ ये प्लस है, तो आप कोशिश करें कि इसको, वही बात है कि आप स्टीम ज़्यादा से ज़्यादा दें, गर्म रख के। एसिफाइल इसको आप स्टार्ट करा सकते हैं, एसिफाइल 1/4 चम्मच हर 6 घंटे के बाद दें। पेनाडोल दे 0.4 ml भी इसको दे, और ये भी हर 6 घंटे के बाद दे। इसके अलावा अगर इसको यानी ज़्यादा से एलर्जी हो रही है, क्योंकि इरिटेबल बहुत ज़्यादा है, नाक बहुत ज़्यादा नोज़ी आ रही है इसकी,
तो इसके लिए आप रिजिक्स आप दे सकते हैं, और रिजिक्स का जो ड्रॉप होता है वो 10 mg पर ml का ड्रॉप होता है, या सिरप में भी आप दे सकते हैं 5 mg पर 5 ml का जो सिरप होता है। तो इसके लिए अगर आपने ड्रॉपर देना है तो ड्रॉपर में भी दे सकते हैं, और सिरप में अगर देना है तो 2.5 ml जो है वो डिवाइडेड डोसेज में दे। बेहतर ये है कि आप डिवाइडेड डोसेज में दो, यानी 1/4 चम्मच सुबह दे और 1/4 चम्मच जो है वो आप शाम को दे, ताकि ज़्यादा सिडेशन ना हो, क्योंकि जितनी भी एंटी एलर्जी होती है उससे सिडेशन हो जाते हैं, और फिर पेशेंट जो है जो बच्चे होते हैं उनके पेरेंट्स परेशान हो जाते हैं कि बच्चा जो है वो निडाल हो चुका है। तो बेहतर ये है कि आप डिवाइडेड डोसेज में दें, और ये तकरीबन जितने भी एंटी एलर्जी है वो 3 डेज तक दे, और जो बाकी पेनाडोल और एसिफाइल है वो 5 डेज तक दे। अगर फिर भी आराम नहीं मिला तो अपने डॉक्टर से रब्ता करें। एक 7 महीने का बच्चा है जिसके ज़रा मैं कमेंट आपसे शेयर करता हूँ। डॉक्टर साहब मैंने जनरल नर्सिंग की है और अभी मैं BSN कर रहा हूँ। मेरा भतीजा है, इसको नज़ला खांसी बुखार हो रहा है और 2 एंटीबायोटिक हमने चेंज कराई है, लेकिन इसको आराम नहीं मिल रहा। सीना बहुत ज़्यादा ख़राब है, सीने से आवाज़ भी आ रही है, और क्या इसको हम नेबुलाइज कर सकते हैं या नहीं? क्लेरेथ्रोमाइसिन इसको स्टार्ट कर सकते हैं या नहीं? देखें, इस बच्चे को अगर 5 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं, पहली बात है कि एंटीबायोटिक जब भी आप स्टार्ट कराओ तो जल्दी बंद नहीं कराओ, यानी पहला डोज और दूसरा डोज जब आप देंगे और इसका फीवर सबसाइड होने लगता है या इसकी कंप्लेंट कम होने लगता है तो आप इसको मजीद 5 डेज तक देते रहना, कभी भी बंद नहीं करवाओ। इस बच्चे के हवाले से अगर आपने एंटीबायोटिक बाकी दी है और इसको आराम नहीं मिला तो आप क्लेटोमाइसिन बेटर है, दे सकते हैं, बहुत बेहतरीन है। चेस्ट के हवाले से अगर लोअर जो रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है तो उसमें आप क्लेटोमाइसिन 2.5 ml BD डोज यानी सुबह शाम दो, और ये 7 दिन से 10 दिन तक दें। इसके अलावा एंटी एलर्जी में आप प्रिजिक्स दे सकते हैं, ल्यूसिट्रिजीन भी दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने रिजिक्स देना है तो ये भी आप 1/4 चम्मच जो है सुबह शाम दें, 3 दिन तक आप दें, और ये 1/4 चम्मच सुबह शाम आपने 3 दिन तक देना है। इसके अलावा अगर बात करें कि पेशेंट ने ये कहा है कि क्या हम इसको मोंटेलिकास्ट सोडियम दे सकते हैं या नहीं, तो देखिए मोंटेलिकास्ट सोडियम बिल्कुल आप दे सकते हैं। 6 मंथ के बाद हम मोंटेलिकास्ट सोडियम चलाते हैं। अमेरिका में 6 मंथ के बाद है, और जो यूरोप के कंट्रीज है वहाँ पे 2 साल के बाद हम जितनी भी एंटी एलर्जी है वो चलाते हैं। तो यहाँ पर आप मोंटेलिकास्ट सोडियम बिल्कुल दे सकते हैं। किसी भी नरम ग़िज़ा के साथ इसको मिक्स कराएं और रात को 1 साशा दें, और ये तकरीबन आपने 7 दिन से 14 दिन तक आप ये चला सकते हैं। इसके अलावा नेबुलाइजर की बात की है तो नेबुलाइजर में एप्राट्रोपियम ब्रोमाइड जो एटम सोल्यूशन के नाम से आता है, 2 ml में होता है 500 mcg में, ये आप 5 ड्रॉप्स ले, और इसके अलावा आपने 1 ml का नॉर्मल सलाइन लेना है, इसको यानी नेबुलाइजर सोल्यूशन में मिक्स कराएं और इसको नेबुलाइज कराए 5 मिनट से 7 मिनट तक, और 30 मिनट के बाद ये रिपीट कराए। अगर इसको आराम मिल रहा हो तो मजीद इसकी जितनी भी मेडिसिन है बुखार के हवाले से इसको पेनाडोल भी दे सकते हो, और वो भी तकरीबन 2 ml जो है एवरी 6 आवर आप दे सकते हैं। 7 से 10 दिन तक आप ये मेडिसिन दे, एंटी एलर्जी 3 डेज तक दे। अगर इसके बाद इसको आराम नहीं मिला तो अपने डॉक्टर से रब्ता करें। जी, एक सवाल पेशेंट ने, बल्कि ये एक पेशेंट मेरे पास हॉस्पिटल में आया है, और छोटा बच्चा है जो कि इसकी माँ कंप्लेन कर रही थी कि इस बच्चे को नज़ला खांसी बुखार हो रहा है। ज़रा पहले मैं आपको ज़रा इसकी वीडियो सुनाता हूँ, ज़रा ये वीडियो मुलाजा कीजिए पहले। ये एक बच्चा है जिसकी उम्र 1 साल है, और इसकी अम्मा कंप्लेन कर रही है इसको फीवर हो रहा है, नज़ला है, खांसी है, गला खराब है, 1 हफ्ते से है। ठीक है, 1 हफ्ते से हो रहा है, बहुत इरिटेटेड है बच्चा, इसकी चेस्ट भी कंजस्टेड है। तो मेडिसिन दे रहे हैं, इसको आराम नहीं मिल रहा, अभी कोई दवाई नहीं दी है। ठीक है, सही है, सही, ओके, ठीक है, थैंक यू जी। एक और कमेंट है इसी के हवाले से है। 13 मंथ्स की बच्ची है, इसकी माँ कह रही है कि इसको नज़ला खांसी बुखार, जब भी सर्दी होती है तो इसको नज़ला खांसी बुखार होता है,
और हमारा घर हॉस्पिटल से बहुत दूर है, आना जाना बड़ा मुश्किल होता है और कोई अच्छा डॉक्टर भी नहीं मिलता। काइंडली कोई ऐसी दवा बता दें ताकि हम इसको दें। जी, तो देखिए पहली बात ये कि आपने डॉक्टर से राब्ता करें। अगर आपसे हॉस्पिटल दूर है या कोई प्रॉब्लम्स हो रहे तो आप इसको एंटी एलर्जी में ज़ेटोफिन आप स्टार्ट कराएँ जो कि केटोटिफिन के नाम से आती है और ये 1 mg पर 5 ml में आता है। चौथाई चम्मच दे और रात को 1 चौथाई चम्मच दे, 2 हफ्ते तक दे। मोन्टेलिकास्ट सोडियम आप दे सकते हैं इसको क्योंकि इसको एलर्जी हो रही है और सीवियर एलर्जी और ये दोनों कॉम्बिनेशन में आप देंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा इफेक्ट मिलता है। और ये भी तकरीबन 2 हफ्ते तक दे, किसी भी नरम गज़ा के साथ मिक्स करा के इसको 2 हफ्ते तक ये दवा दे। और अगर इसको बुखार हो रहा है तो बुखार के लिए आप ब्रिटनिल दे सकते हैं आप या फिर एसिफाइल दे सकते हैं और विद 2.5 ml जो है वो यानी हर 8 घंटे के बाद। ब्रिटनिल अगर आपने देने तो 3 टाइम देने और अगर एसिफाइल देने तो 4 टाइम एसिफाइल आप इसको दे सकती है और ये भी 2 हफ्ते तक आप दे सकती है। अगर फिर भी इसको आराम नहीं मिला तो अपने डॉक्टर से राब्ता करें। जी, ज़रा मैं आपको एक और पेशेंट की वीडियो आपको सुनाता हूँ। ज़रा ये वीडियो पहले सुनिएगा, फिर मैं आपको एक और पेशेंट है जिसकी कमेंट आपको आपसे शेयर करता हूँ। पहले ज़रा वीडियो मुलाज़ा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, ये बच्ची है, इसको खांसी हो रही है बहुत ज़्यादा, नज़ला खांसी भी है, गला भी ख़राब हो रहा है। मैं इसको ज़रा चेक करूँ। ये इरिटेट हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, ये फ्लू पे। ठीक है, थैंक यू। जी, इस वीडियो में अगर आपको दिखाई दे रहे तो ये बच्ची जो है बहुत ज़्यादा इरिटेबल है, फ्लू हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, इसको खांसी भी हो रही है और 2-3 दिन से है। तो इसमें हमें क्या मेडिसिन देना होता है? सबसे पहले ज़रा ये कमेंट भी मैं आपको सुनाता हूँ। ये कमेंट भी इसी से मिलता जुलता कमेंट है। डॉक्टर साहब मेरे 16 मंथ की बच्ची है और इसको नज़ला खांसी बुखार हो रहा है लेकिन गला बहुत ज़्यादा ख़राब है, आवाज़ भी बैठी हुई है, कान से पी पी आ रहा है, 1 हफ्ते से ज़्यादा हो चुका है। हमसे डिस्पेंसरी बहुत दूर है, आना जाना बहुत मुश्किल है, सारे बच्चे बीमार हैं, काइंडली कोई दवा सजेस्ट करें। जी, देखिए अगर इसको नज़ला खांसी बुखार 5 डेज से ज़्यादा हो चुके हैं तो बेहतर है कि डॉक्टर से चेकअप करवाएं। लेकिन अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो कोशिश ये करें कि पहली बात है कि स्टीम ज़्यादा से ज़्यादा दें। स्टीम देंगे, सूथिंग इफेक्ट मिलेगा, गला जो ख़राब है उसमें भी आराम इसको आएगा और आवाज़ जो इसकी बैठी हुई है उसकी वजह गला ख़राब होना है। और गला ख़राब जो होता है उसके लिए आपको बेहतर ये है कि बुखार के लिए अगर आपने देना है यहाँ पे तो आप पेनाडोल नहीं दें, ब्रुफिन दें। इससे गला भी जो इसका ख़राब है यानी इन्फ्लेमेशन भी है तो उसमें सूजन में कमी आएगी और बुखार भी कम होगा। इसके अलावा खांसी के लिए आप यहाँ पे एसिफाइल लें, बेहतरीन है एसिफाइल क्योंकि हल्की फुल्की इसको खांसी हो रही है, गला ज़्यादा ख़राब है तो एसिफाइल जो है ये 1 चौथाई चम्मच हर 6 घंटे के अंदर आप दे सकती है और ये भी यानी तकरीबन उस वक्त तक दे जब तक इसको खांसी हो रही है, यानी 5 से 7 दिन तक आप दे सकती है। इसके अलावा एंटी एलर्जी में बेहतर है कि आप यहाँ पर रिजिक्स दे यानी सिटीरिजीन दे और सिटीरिजीन जो है वो 2.5 ml डिवाइडेड डोसेज में यानी 1 चौथाई चम्मच सुबह दे और 1 चौथाई चम्मच शाम को दे। बेहतर ये होता है कि जितने भी एंटी एलर्जी है वो 3 डेज से ज़्यादा न दे और डिवाइडेड डोसेज में दे ताकि सेडेशन ज़्यादा न हो। इसके अलावा 5 से 7 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं तो एंटीबायोटिक आप स्टार्ट करा सकते हैं। एमोक्सिसिलिन प्लस कैवेडिनिक एसिड जो कि एलमोक के नाम से आती है 156.25 mg है या ऑगमेंटिंग के नाम से आती है, ये आप स्टार्ट करा सकते हैं इसको। और इसको आपने जो है ये तकरीबन 5 डेज तक देना है, सुबह शाम 1-1 चम्मच दो और 5 डेज तक ये दे। इसके अलावा कान में इसको पीप भी हो रहा यानी पीप आ रहे कान से, ठीक है, अगर पीप आ रहे कान से तो इसके लिए एंटीबायोटिक तो आपने दे दी लेकिन ड्रॉप आप ले और सिपोटेक डी के नाम से ड्रॉप आते हैं जिसके अंदर डेक्सामेथासोन और सिप्रोफ्लोक्सासिन है। ये 3 ड्रॉप सुबह डालें और 3 ड्रॉप शाम को डालें और ये तकरीबन 1 हफ्ते से 10 दिन तक आप ये डालते रहे
पहले इसके कान साफ करें और फिर ये ड्रॉप डालते रहे, तो इससे इसके इन्फेक्शन जो कान का है वो ख़त्म हो जाएगा। अगर फिर भी आराम नहीं मिला तो अपने डॉक्टर से ज़रूर रब्ता करें। जी, अब आते हैं, एक पेशेंट ने कमेंट किया है कि डॉक्टर साहब मेरा भतीजा है जी, इसको नज़ला खांसी बुखार हो रहा है और ये बुखार सुबह कम होता है, शाम को बढ़ जाता है और रात को इतनी ज़्यादा खांसी होती है कि उसको वोमिट भी हो जाता है, यानी बलगम भी बाहर पेंग होता है और खांसी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही होती। हमारा घर बहुत ज़्यादा हॉस्पिटल से दूर है, आना जाना बड़ा मुश्किल होता है, कोई नेबुलाइज़र भी बता दे, काइंडली कोई अच्छी दवा बता दे। ठीक है जी। ये पेशेंट है, इससे भी यही कमेंट किया है कि इनका बच्चे जो है वो बीमार है और ये 20 मंथ्स का है, यानी 1 साल 8 महीने का बच्चा है जी। तो इसके लिए देखिए, क्योंकि अगर इसको खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है तो गले से खांसी जो उठने वाली खांसी होती है, ये ब्रोंकाइटिस जिसको हम आमतौर पर कहते हैं, इसमें बेहतर ये होता है कि आप ज़ेटोफिन दें। ज़ेटोफिन जो है वही कि आप इसको 1/4 चम्मच सुबह शाम दें और ये तकरीबन 1 हफ्ते से 2 हफ्ते तक आप ये चला सकते हैं। मोन्टेलिकास्ट इसको ज़रूर स्टार्ट करें, किसी भी नरम ग़िज़ा के साथ आप इसको मिक्स कराएं और रात को रोज़ाना दें, ये भी आप तकरीबन 2 हफ्ते तक दे सकते हैं। ब्रिटनिल दे, यहाँ पे एसिफाइल आप न दें, ब्रिटनिल दे और 2.5 ml का यानी हाफ स्पून सुबह दोपहर शाम को 3 टाइम दे और ये भी 2 हफ्ते तक दे। सिफिक्सिन यहाँ पे बेहतर रहेगा, यहाँ पे ऑगमेंटिन इतना ज़्यादा काम नहीं कर पाएगा। नोक्सिडिन प्लस क्लेवेडेन में सिर्फ बेहतर ये है कि आप सिफिक्सिन स्टार्ट कराएं। सिफिक्सिन में मैक्सपान, सिफिस्पान और इसके अलावा सिबोश वगैरह आता है, तो अगर वहाँ पे जो भी अवेलेबल है आपके एरिया में तो वहाँ से वो सिफिक्सिन का सिरप आप ले सकते हैं और ये इसको 5 to 7 डेज तक आप दें। और ये 2.5 यानी 100 mg में है तो 2.5 ml जो है सुबह शाम इसको 5 से 7 दिन तक ये दे। इसने नेबुलाइज की बात की है कि क्या हम इसको वेंटोलिन से नेबुलाइज कर सकते हैं। जी, आप वेंटोलिन से इसको नेबुलाइज कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। आप वेंटोलिन ले, वेंटोलिन जो है वो आप इसे 0.5 ml ले और नॉर्मल सलाइन जो है वो तकरीबन 1 ml ले और दोनों मिक्स कराए और नेबुलाइज इसको कराते रहे 5 मिनट तक। और ये जो नेबुलाइजर है ये हर 6 घंटे के बाद इसको रिपीट करें, 3 से 4 मरतबा रोजाना आप दे सकते हैं जब तक इसको खांसी है। स्टीम ज्यादा से ज्यादा दे, गर्म ग़िज़ा दे और इसके अलावा इसको ठंडी चीज़ से परहेज करा और जैसे मैंने बताया कि ऐसी जैकेट पहनाए कि इसके अंदर केप मौजूद हो ताकि जिस्म गर्म रहे। आते हैं 2 साल 3 महीने का बच्चा है। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा 2 साल 3 महीने का बच्चा है, इसको कौन सी दवा दे, इसका नज़ला खांसी बुखार हो रहा है और लेकिन सुबह बुखार होता है शाम को, अच्छा सुबह बुखार कम होता है शाम को बुखार बढ़ जाता है और 5 दिन हो चुके हैं, सपोर्टिव मेडिसिन दे रहे हैं लेकिन कोई आराम नहीं मिल रहा, कोई दवा सजेस्ट कर। जी देखिए, अगर 2.5 यानी 2 महीने और 2 साल और 3 महीने का बच्चा है तो 2 साल 3 महीने के बच्चे के लिए आप आराम से कोई भी जो कफ सिरप है वो दे सकते हैं, एंटी एलर्जी भी कोई भी दे सकते हैं। और इसके अलावा जितने भी यानी ब्रोफिन है या पेनाडोल, इन सब दवाई में से कोई भी दवाई आप आराम से स्टार्ट करा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आपको सजेस्ट करूँ तो आपने हाइड्रोलिन भी इसको दे सकते हैं, 1/4 चम्मच ले और हर 4 घंटे के बाद इसको दे सकते हैं। अगर खांसी कम हो रही है तो 4 घंटे के बाद आप आराम से इसको दे सकते हैं, यानी दिन में 4 से 6 मरतबा आप इसको हाइड्रोलिन शरबत 1/4 चम्मच स्टार्ट कराओ। इसके अलावा देखो, अगर इसको 5 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं और सुबह बुखार होते हैं कम होते हैं और शाम को बढ़ जाते हैं तो बेहतर है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन का खतरा हो सकता है। यहाँ पे आप सिफिक्सिन स्टार्ट कराएं कि जितने भी लोअर चेस्ट इन्फेक्शन होते हैं उसमें सिफिक्सिन बहुत बेहतरीन है। अगर अपर है तो उसमें एमोक्सिसिलिन प्लस क्लेवेडेनिक एसिड यानी कैलोमोक्स या ऑगमेंटिन बड़ा बेहतरीन है। तो यहाँ पे आप सिफिक्सिन स्टार्ट कराएं, जैसे मैंने बताया ब्रेन डैम में आता है तो वो आप स्टार्ट कराएं और ये भी यानी तकरीबन इसको 2-2.5 साल का है तो इसको पौना चम्मच आप दे सकते हैं। एक पौना यानी 1 चम्मच से थोड़ा सा कम आप इसको सुबह शाम स्टार्ट कराओ। ये 5 to 7 डेज तक आप दे सकते हैं सुबह शाम।
जी, अगर इसको सीने में दर्द हो रहा है साथ में तो मोंटेलिकास सोडियम स्टार्ट करा सकते हैं, किसी भी नरम ग़िज़ा के साथ इसको मिक्स कराएँ और ये तब तक दें जब तक इसको नज़ला, खांसी, बुखार हो रहा है। बुखार के लिए आप पैराडोल दे सकते हैं, यहाँ पे बेहतर ये है कि आप पैराडोल दें, ब्रोफिन आप न दें। वो भी आप तकरीबन 2.5 ml हर 6 घंटे के बाद दे सकते हैं। जी, अब आते हैं और ये जितनी भी मेडिसिन जो मैं बता रहा जैसे हाइड्रोलिन है, कोसोम है और कोसोम ई है या कॉम्बिनॉल है, ये कितने जितने भी बच्चे हैं 2 साल से बड़े बच्चे को आराम से आप स्टार्ट कर सकते हैं और 5 से 6 साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें आप कोशिश करें कि यानी 1/4 चम्मच से एक 1/4 चम्मच से आधा चम्मच जो है वो आप दे सकते हैं। जितने भी बच्चे अगर इस सालों में बीमार है, 2 साल में, 3 साल में, 4 साल में, तो 1/4 चम्मच से आप आराम से स्टार्ट करा सकते हैं। हाइड्रोलिन भी दे सकते हो और बाकी जो कफ सिरप है वो भी दे सकते हैं कि इसके अंदर अमाइनोफाइलिन होता है और इसके अलावा मेंथोल होता है या अमोनियम क्लोराइड होता है या डाइफिनहाइड्रामीन होता है। तो ये म्यूकोलाइटिक भी होते हैं, यानी म्यूकस भी कम कर रहे होते हैं, बलगम को भी कम कर रहे होते हैं और जो ब्रोंकाई होती है उसको डायलेट कर रहे होते हैं, तो सांस में दुश्वारी नहीं होती। तो ये बच्चों को आराम से 2 साल के बड़े बच्चों को स्टार्ट कर सकते हैं, 2 साल से कम में आप ये न दें। 4 साल का बच्चा है, बेटा नाम क्या है आपका? अंदान। क्या हुआ है? नजला है? बुखार है, खांसी भी है? खांसी है। सही है। गला खराब है, गले में दर्द हो रहा है? अच्छा, खांसी ज्यादा है? खांसी दवाई दी है? अम्मा अब्बा ने दवाई दी है? दवाई दी है, ठीक है, सही है, ओके, ठीक है, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम, बेटा नाम क्या है आपका? आयत नाम है, गुड। क्या हुआ है? बुखार हो रहा है और नजला खांसी है? खांसी करो, कैसे खांसी? खांसी करो, हाँ खांसी करो, कैसे खांसी हो रही है? ठीक है, ठीक है, सही हो गया, ठीक है, थैंक यू। देखो 3 साल के बच्चे, हमारे पास कोई ऐसा कमेंट नहीं आया, तो 3 साल के बच्चे को भी आप यही मेडिसिन दे सकते हैं जैसे मैंने 2.5 साल के बच्चे के लिए बताया। इसके अलावा 4 साल का बच्चा है, जिसने भी कमेंट किया डॉक्टर साहब कि मेरे बच्चे को सिर्फ नज़ला खांसी बुखार 2 दिन से हो रहा है, तो इसके लिए कोई एक सिरप बता दे। तो एक सिरप यही है कि आप अगर एंटी एलर्जी देना चाह रहे हैं तो आप एंटी एलर्जी में ड्यूसिटीरिजिन भी दे सकती है या सिटीरिजिन भी दे सकती है, वो आप 2.5 ml डिवाइडेड डोसेज में दे या फिर एक ही दफ़ा आप 2.5 ml भी दे सकती है। या अगर आप कफ दे रहे हैं तो कफ के लिए आप हाइड्रोलिन सिरप 1/4 चम्मच हर 6 घंटे के बाद दे, 4 से 6 घंटे के बाद यानी आप दे सकते हैं। अगर बुखार है तो इसके साथ पैराडोल दे सकते हैं, अदरवाइज यही 2 मेडिसिन चला। अगर आराम नहीं मिला तो फिर डॉक्टर से राब्ता करें। जी, 5 साल की बच्ची है जिसको नज़ला खांसी बुखार हो रहा है। देखिए इस वीडियो में, इसकी जरा मैं आपको वीडियो सुनाता हूँ, पहले जरा वीडियो सुनिए। अस्सलाम वालेकुम, ये बच्ची है, इसको नज़ला खांसी हो रहा है, देखो नोज़ी बह रही है, गला भी खराब है, ठीक है। इसके पेरेंट्स जो है कंप्लेंट कर रहे हैं कि इसको गला खराब है, खांसी, देखो ये खांसी भी कर रही है साथ में, ठीक है। मैं इसके जरा चेस्ट चेक करूँ, देखो इसके चेस्ट कंजस्टेड। जी, तो इस वीडियो में देखिए इस बच्ची को नज़ला खांसी बुखार हो रहा है और बहुत इरिटेबल है और आइज भी बहुत रेड है, फेवरिश भी बहुत ज़्यादा लग रही है, कफ भी हो रही है। इसकी वीडियो में आपको सुनाई दे रही है, कफ भी कर रही है। तो इसमें इसके भी 3-4 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं कि इसको नज़ला खांसी बुखार है, सपोर्टिव मेडिसिन दे रहे हैं लेकिन आराम नहीं मिल रहा। तो ऐसे बच्चे को देखो नज़ला खांसी बुखार है और चेस्ट के कंप्लेंट बहुत ज़्यादा है, तो अगेन फिर मैं ये कहूँगा कि आप इसको सिफिक्जिम स्टार्ट कराएं। और सिफिक्जिम जो है जीबी, यहाँ पे आप 1 ml यानी तकरीबन 1 ml आप दे सकते हैं, क्योंकि 5 इयर्स की बच्ची है तो 1 ml सॉरी 1 टी स्पून फुल जो है आप सुबह शाम सीबोश या जो भी सिफिक्जिम में मैक्सपान है या सिफिस्पान है वो आप इसको स्टार्ट कराएं और 5 to 7 डेज तक आप ये दें। रिजिक्स दे 2.5 ml दे, डिवाइडेड डोसेज में दे। पैराडोल इसको ज़रूर दे और 2.5 ml दे और ये भी तकरीबन हर 6 घंटे के बाद दे। मोंटेलिकास सोडियम इसके लिए बहुत ज़रूरी है और ये भी आप इसको किसी भी नरम ग़िज़ा के साथ मिक्स करा के इसको स्टार्ट कराएं। स्टीम ज़्यादा से ज़्यादा दे और इसके अलावा यानी गर्म कपड़े पहनाए ताकि बच्चे जो है वो मज़ीद बीमार न हो। जी, इसके अलावा
एक और कमेंट है, जरा मैं आपको पहले एक वीडियो सुनाता हूँ। जरा 6 साल के बच्चे की, बल्कि 6.5 साल के बच्चा है, इसकी वीडियो है। जरा पहले वीडियो मुलाजा कीजिए, इसको भी नजला खांसी बुखार हो रहा है, तो इसको हम कौन सी मेडिसिन दे सकते हैं। आपका नाम क्या है? साथ क्या हुआ है? नजला है, कान से बुखार हो रहा है 2 दिन से। 2 दिन से गला खराब है? जी। देखो खांसी हो रही है, ठीक है सही, ओके, बस इतना ही है। जी, इस बच्चे को नज़ला खांसी बुखार हो रहा है तो बहुत आसान है, आप कोई भी सिरप इसको दे सकते हैं, क्योंकि 2 दिन से बच्चा कह रहा है मुझे 2 दिन से बुखार हो, तो इसको हाइड्रोलिन जो है आप 2.5 ml जो है यहाँ पे आपको हर 6 घंटे के बाद दो, यानी 4 मरतबा हाइड्रोलिन दो। एंटी एलर्जी में 2.5 ml जो है वो आप सुबह दे सकते हैं, या 2.5 ml आप शाम को भी दे सकते हैं अगर ज़्यादा इसको एलर्जी हो रही है। और चूंकि बुखार भी उसको हो रहा है तो पैराडोल जो है 2.5 ml आप हर 6 घंटे के बाद दें। और कोई ज़्यादा मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है, उसमें एंटीबायोटिक की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर 3 दिन में ये ठीक हो जाते हैं तो अदरवाइज फिर आप अपने डॉक्टर से रब्ता करें। ज़रा आपको 7 साल की बच्ची है, ज़रा इसकी भी पहले वीडियो सुनिएगा, फिर इसके मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या क्या मेडिसिन देना होता है। बेटा नाम क्या है आपका? ज़ेरा जैनब। क्या हुआ है? ज़ेहरा, ठीक है। क्या तकलीफ है? मेरे खांसी, मेरे यहाँ पर भी दर्द हो रहा है। खांसी हो रही है या सीने में? ठीक है सही, बस वो खुश खांसी है। कब से है, कितने दिन हो गए? 2-3 दिन से है, ठीक है। बुखार तो नहीं है साथ में? बुखार हो रहा है, ठीक है जी। तो इसके पेरेंट भी यही कंप्लेन कर रहे हैं कि बच्चे को बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार, नज़ला खांसी बुखार हो रहा है, तो इसमें हम कौन से मेडिसिन देते? देखो, 1-2 दिन से अगर हो रहा है ना, तो आप कोई भी एंटीबायोटिक स्टार्ट न कराए। पहले आप इसको हाइड्रोलिन दो, 2.5 ml दो, हर 6 घंटे के बाद दो। पेनाडोल दो 2.5, यानी यहाँ पे ये 7 साल की बच्ची है तो आप 1 चम्मच जो है वो पेनाडोल का आप दे सकते हैं, और ये तकरीबन जो है 6 घंटे के बाद आप दे सकते हैं। 4 मरतबा आप दे सकते हैं, तो 1 टीस्पून फुल पेनाडोल को आप दें। इसके अलावा रिजिक्स जो है वो आप सुबह शाम जो है 2.5 ml और 2.5 यानी 5 ml जो है वो डिवाइडेड डोसेज में 2.5 सुबह दो और 2.5 जो है वो शाम को आप रिजिक्स इसको पिलाए। 3 दिन तक दे। अगर 3 दिन के बाद इसको आराम नहीं मिल रहा तो फिर जो है आप अपने डॉक्टर से रब्ता करें। जी, अब 9-10 साल के बच्चे हैं, इनके जरा पहले वीडियो सुनिएगा, फिर मैं आपको इसको बताता हूँ क्या क्या करना है। जी बेटा नाम क्या है आपका? लोइस, लोइस नाम है, ठीक। क्या हुआ है? खांसी, नज़ला जुकाम हो रहा है। नज़ला खांसी जुकाम हुआ है, गला खराब है, ठीक है। और तेज बुखार तो नहीं है साथ में? और बुखार वगैरह है इसके साथ? खांसी करो, खांसी किस तरीके से? बलगमी खांसी हो रही है, ठीक है सही है, ओके, ठीक है ठीक है। बिलाल सैयद, बिलाल सैयद हो, ठीक है। क्या तकलीफ है? खांसी हो रही है और नज़ला। गला खराब है। महाद, महाद नाम है। क्या हुआ है? गले आ रहे हैं, गला खराब है, खांसी, नज़ला। नज़ला खांसी हो रही है, कब से हो रही है? 2-3 दिन से। नाम क्या है आपका? अयान, अयान। क्या तकलीफ है? 4-5 दिन से खांसी हो रही है, गला वाला खराब है? बहुत खराब हो रहा है 4-5 दिन से। सर में दर्द हो रहा है खांसी के साथ? जी, इन बच्चों को भी 2-3 दिन से ही नज़ला खांसी बुखार हो रहा है, और कंप्लेंट्स यही हो रहा है कि इनको तेज़ बुखार है, नज़ला खांसी हो रहा है, और इसको फ्लू भी ज़्यादा है। तो ज़रा इसमें हमें क्या क्या मेडिसिन दें? देखो, इन बच्चों को आप आराम से हाइड्रोलिन दे सकते हैं, और ये भी 2.5 ml से 1 ml तक। आप 10 साल के बच्चे हैं तो 2.5 से 1 ml तक आप हर 6 घंटे के बाद आप दे सकते हैं। पेनाडोल जो है वो यहाँ पे 1.5 चम्मच आप हर 6 घंटे के बाद इसको दो। इसके अलावा रिजिस की अगर बात करें तो यहाँ पर आप 2.5 ml सुबह दे और 2.5 ml शाम को दे, 3 दिन तक दे। अगर 3 दिन के बाद इसको आराम नहीं मिल रहा हो तो फिर जो है आप अपने डॉक्टर से रब्ता करें। जी, अब आते हैं 13 साल के एक बच्चे की। जरा मैं पहले आपको इसकी वीडियो सुनाता हूँ, जरा पहले इसकी वीडियो सुनेंगे आप, फिर आपको इसके जो कंप्लेंट्स है उसके ट्रीटमेंट बताता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। बेटा नाम क्या है आपका? सिदरा, सिदरा नाम है। क्या हुआ है? खांसी और गले में तकलीफ हुई। नज़ला है, खांसी, गले में तकलीफ, बुखार तो नहीं है साथ में? खांसी किस तरीके से है? बलगमी खांसी, खुश्क खांसी है? बलन के साथ कब से हो रहा है? कल से?
एक दो दिन से है, ठीक है। करो जरा कांसी करो, किस तरह से कांसी। हाँ, ठीक है सही है, ठीक है 10% तो जी। इसमें बच्चे जो है, इसकी जरा एक और कमेंट हमारे पास आया है कि 13 साल की बच्ची है जिसको सांस में तकलीफ हो रही होती है, जब भी सर्दी आती है तो उनको सांस में तकलीफ हो रही होती है, तो डॉक्टर साहब कोई दवा सजेस्ट करें। सांस बंद हो रहा होता है रात को, एकदम सांस की बंद होने की वजह से उठ जाती है बच्ची है जी। देखिए, अगर सांस में तकलीफ हो रही है तो स्टीम दो, बार बार स्टीम की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि इससे बहुत ज़्यादा स्विचिंग इफेक्ट मिल रहा होता है। यहाँ पर आप ऐसे करो कि इसको, अगर ये टेबलेट ले सकती है तो आप 5 mg के मोंटेलिका सोडियम, जो कि माइटिका के नाम से आती है, मोंटेगेट के नाम से भी आती है, इंडोकास्ट के नाम से भी आती है, 5 mg में आप इसको स्टार्ट कराएं और ये मेडिसिन आप इसको 2 हफ्ते तक दें। ब्रिटनिल सिरप यहाँ पे बड़ा बेहतरीन हो जाएगा कि ये ब्रोंकोडायलेटर बहुत अच्छा है और इसको सांस लेने में दुश्वारी नहीं होगी। तो आप ब्रिटनिल जो है यहाँ पे 1.5 चम्मच इसको 3 टाइम दें और 2 हफ्ते तक दें। अगर इसको एलर्जी हो रही है तो एलर्जी के हवाले से इसने एक और कमेंट किया कि इसकी तरह मैं आपको ये भी शेयर करता हूँ कि इस बच्चे को बचपन में दिल में सुराख हुआ था और डॉक्टर ने कहा था कि इसको दवा जो है जब भी दो तो एहतियात के साथ देनी। देखो, बिल्कुल आप दे सकते हैं क्योंकि जो सुराख हुआ है वो इनको बंद हो चुका है, अभी कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप परेशान हैं तो फिक्सोफेनेडिन की जो टेबलेट आती है वो आप इसको रोज़ाना दे सकते हैं, दिन में 1 दफ़ा भी दे सकते हैं और सुबह शाम भी 60 mg में आती है, वो आप इसको दे सकती है सुबह शाम। और ये 5 डेज यानी 3 to 5 डेज से ज़्यादा आप न दें अगर इसको एलर्जी हो रही है। अब आते हैं एंड में एक और सवाल पेशेंट, बस जरा मैं आपको एक वीडियो सुनाता हूँ जरा पेशेंट की। 15 साल का बच्चा है, इसके जरा पहले वीडियो सुनिएगा, फिर मैं आपको आगे एक और कमेंट सुनाता हूँ और इस वीडियो को एंड करते हैं जी। बेटा नाम क्या है आपका? अमान। अम्मार नाम है, क्या हुआ है? खांसी, खांसी है और न- नज़ला भी है, गले में दर्द है। गले में दर्द हो रहा है, किस तरह से खांसी? खांसी करो जरा। बारी खांसी हो रही है जी। इस बच्चे को भी नज़ला खांसी बुखार एकदम तेज हुआ है। देखिए, इसको गला भी खराब है, तो गले के लिए हम कौन सी दवाई दें? देखो, ये आराम से बिल्कुल इसको हर कोई दवाई दे सकते हो कि ये 15 ईयर्स का बच्चा है। तो यहाँ पर हम चूँकि हेल्थी भी बहुत ज़्यादा है तो हम यहाँ पर ऑगमेंटिन इसको चला सकते हैं, कैलामॉक्स या ऑगमेंटिन 625 mg में अब सुबह शाम दे, 5 दिन तक दे। नीम गर्म पानी के नमक डाल के गरारे ज़रूर कराए। इसके अलावा सांस में इसको थोड़ी तकलीफ रही तो मोंटीगेट की जो टैबलेट है वो 10 mg आप इसको रोजाना 1 दे और 7 दिन तक की आप 7 से 14 दिन तक आप ये दे सकते हैं। हाइड्रोलिन सिरप जो है इसको 2-2 चम्मच 3 टाइम आप इसको पिला सकते हैं और तब तक दे जब तक खांसी इसको हो रही है। बुखार अगर है तो पैराडोल की एक गोली जो है वो हर 6 घंटे के बाद इसको आप दे सकते हैं। तो जी, एक कमेंट पेशेंट का है कि डॉक्टर साहब मुझे सिर्फ और सिर्फ नज़ला खांसी है, नज़ला खांसी था, मेरी खांसी कम हो चुकी है लेकिन सिर्फ बलगम आ रही, तो बलगम के लिए कौन सा अच्छा सिरप है? देखो, बलगम के लिए बेहतरीन सिरप है हाइड्रोलिन। उसके अंदर जैसे मैंने बताया कि सारी चीज़ें मौजूद है, वो आपके बलगम को कम भी कर लेती है और सांस में तकलीफ भी कम कर लेती है। तो सिर्फ और सिर्फ अगर आपको नज़ला खांसी हो रहा है तो उसके लिए हाइड्रोलिन ले, 2-2 चम्मच पिए और तब तक पिए जब तक आपको खांसी है। और बेहतरीन ये है कि आप ठंडी चीज़ से परहेज करें और स्टीम भी ज़्यादा से ज़्यादा ले। तो ये कुछ कमेंट्स थे और ये वीडियो जो हमने बनाई है उन लोगों के लिए बनाई जिनसे हॉस्पिटल दूर है, जिनके नज़दीक हॉस्पिटल है वो हॉस्पिटल से चेकअप करवा सकते हैं। अगर रात को किसी को मसला हो जाता है तो आप इस वीडियो को देख कर बार बार इस वीडियो को देखें ताकि सारी बातें आपके जहन में बैठ जाए और जब भी मसला हो तो आप ये इस वीडियो के जो रेफरेंस से आप किसी भी पेशेंट को मेडिसिन और जो सपोर्टिव मेडिसिन है वो भी दे सकते हैं और जो एंटीबायोटिक है वो भी चला सकते हैं। तो अगर किसी के जहन में और कोई सवाल है तो कमेंट करें या फिर हमसे व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं, या अगर नज़दीक में मेरे जितने भी पेशेंट्स हैं वो वीडियो सुन रहे हैं तो वो भी हॉस्पिटल में आ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।